हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक अनदर वीडियो में। आज है डे 2 हमारा ऑफ मुर्गी पालन इन माय पोल्ट्री फार्म। और जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा था गाइस कि हमने चूजे को डाल दिया है अपने फार्म में। और आप देख सकते हैं जैसे कि और हमने भी ये भी बताया था कि पहले दिन हम लोग क्या क्या करते हैं, कैसे इसको डालते हैं। और उसी सीरीज का आज हमारा दूसरा दिन है। और आप लोग देख सकते हैं डे 2 में हमारे चिक्स को कैसे ग्रो कर रहे हैं। और आज दूसरा दिन है तो हमने पेपर को हटा दिया है, क्योंकि वो पहले दिन ही डाला जाता है और दूसरे दिन हमने पेपर को हटा दिया है। और पेपर को हटाने के बाद ऐसे ही नॉर्मल भूसी हम लोगों ने डाल दिया है। और जगह भी अपना थोड़ा बड़ा कर दिया है। पहले ही छोटा सा जगह था। छोटा जगह इसलिए रखा जाता है क्योंकि जब बच्चा छोटा होता है तो इसको हीट की ज़रूरत होती है, तो ज़्यादा हीट की ज़रूरत होती है, इसीलिए जगह छोटा रखा जाता है। और ये जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे इनका जगह फैलाया जाता है। और आप लोग देख सकते हैं ड्रिंकर में सब पानी पी रहे हैं। और ये गाइस हमने अपना एक देसी जुगाड़ लगाया हुआ है जिसमें हम लोग दाना रखते हैं। पहले दिन आप लोगों ने देखा होगा कि हमने पेपर पे दाना रखा था, और जब पेपर हट गया तो अगर ऐसे हम लोग दाना छीटेंगे तो सारा दाना गंदा हो जाएगा और ये लोग अच्छे से दाना नहीं ले पाएंगे। इसीलिए हमने एक देसी जुगाड़ बनाया हुआ है, देख सकते हैं जैसे कि आप लोग। इसी में हम लोग दाना डालते हैं और सारे इसी से दाना लेते हैं। और यहाँ पे हमने कुछ बर्तन भी लगाया हुआ है दाने के लिए अपना देसी जुगाड़ में। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं गाइस कि हमारे जो चिक्स हैं वो ग्रो करना चालू कर दिया है। देख लीजिए गाइस, इनका पंख भी धीरे धीरे निकलना चालू हो गया है। आप लोग देख सकते हैं गाइस, ये सब में नहीं बट कुछ कुछ में पंख निकलना चालू हो गया है। और ऐसे ही धीरे धीरे पहले उनका जो पंख है वैसे ही धीरे धीरे निकलता है और फिर ये धीरे धीरे ग्रो करना स्टार्ट करते हैं। देख रहे हैं गाइस, यहाँ पे कुछ बैठे हुए हैं, आराम भी कर रहे हैं, कुछ खा रहे हैं अपना, कुछ इधर से उधर दौड़ लगा रहे हैं। गाइस हमें पहले दिन एक और चीज़ का इसमें ध्यान रखना होता है, पहले दूसरे दिन, कि ये एकदम आपस में चिपक के बैठते हैं, तो इसका ध्यान रखना होता है हमें। और इनको बार बार हटाना पड़ता है एक जगह से, क्योंकि अगर ये एक जगह पर बैठे रहेंगे गाइस तो दबने का डर रहता है। क्योंकि जो थोड़ा कमज़ोर होता है, सब तो एक बराबर होते नहीं हैं, कुछ इसमें कमज़ोर होते हैं, वो दब जाते हैं। इसीलिए हम इनको अलग करते रहते हैं थोड़े थोड़े टाइम पे। जब भी ये एक जगह बैठते हैं चिपक के तो हम लोग अलग करते रहते हैं। और दूसरे दिन से हम इन लोगों को नॉर्मल पानी देना भी स्टार्ट कर देते हैं। पहले दिन ही हम लोग वो गुड़ और हल्दी वाला पानी देते हैं, दूसरे दिन से नॉर्मल पानी या फिर कुछ विटामिन मिला के पानी में देना स्टार्ट कर देते हैं इनके अच्छे ग्रोथ के लिए। जैसे कि देख रहे हैं गाइस, हमारे बच्चे का अच्छा ग्रोथ हो रहा है। सबके पंख निकलना स्टार्ट हो गए हैं गाइस, ये देख सकते हैं आप। देखिए एकदम पंख निकलना स्टार्ट हो गया है। बच्चे सारे अच्छे हैं बिल्कुल भी। और सब दाना ले रहे हैं, अपना पानी भी ले रहे हैं, आराम से सब अपना है। इधर अपना लाइट भी चल रहा है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और आप लोगों को कोई सवाल हो तो मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं। और हम डेली ऐसे ही अपडेट करते रहेंगे कि हमारे जो बच्चे हैं कैसे धीरे धीरे तैयार हो रहे हैं 40 to 45 डेज में बेचने के लिए। तो आप लोग हमारे चैनल पे बने रहिएगा, आप लोगों को डेली अपडेट मिलता रहेगा। धन्यवाद।